अपना अपना टैलेंट दिखा रहे थे, लेकिन मेंढक को कुछ भी नहीं आता था। तो सभी जानवर चले जाते हैं, लेकिन जैसे ही रात होती है मेंढक नाचने लगता है। हाथी जाकर देखता है तो मेंढक सो जाता है, लेकिन हाथी जैसे ही जाता है मेंढक नाचने लगता है। ऐसे ही बार बार करता है। हाथी रहता है तो नहीं नाचता है। हाथी भी चालाक था, छुपकर देख लेता है। दूसरे दिन बंदर को मेंढक के पास ले जाता है, लेकिन मेंढक नहीं नाचता है। फिर रात को छुप के देखता है, जब चांद की रोशनी मेंढक पर पड़ता है तो मेंढक नाचने लगता है। बंदर को लेकर आता है और जुगनू को एक पत्ते में रखकर टॉर्च बना लेता है और मेंढक नाचता है तो जंगल के सारे जानवर देख लेते हैं और सभी जानवर नाचने लगते हैं।